प्रोड्यूसर्स को फोन करके बोलते हैं मेरा रोल सिद्धार्थ को दे दो। I wish अक्षय पाजी इतनी हिटेड पिक्चरें कर रहे हैं, अभी उनकी हाउसफुल हिट हुई है इनके साथ और कितना अच्छा दौर चल रहा है, तो आई विश। पर उनकी एक्चुअली मैं रितेश के सामने मैं किसी की नकल नहीं निकाल सकता, बिकॉज ये माहिर है उसमें, माहिर है। हाँ, ये माहिर है। संजू बाबा, अक्षय पाजी। रितेश भाई हमें तो कभी सुनाई नहीं आपने निकाल के। मैंने भी नहीं सुनी कभी। Rich, you have to संजू बाबा, संजू बाबा। अच्छा अक्षय पाजी, अच्छा अक्षय पाजी। You know one thing about Akshay is जब वो चलते हैं ना और जिस तरह हक करते हैं वो मतलब आदमी को हिला देता है। Actually, I'll tell you how. Sit, just stand. हाँ, come. And this is how he'll walk. और जो मैं हक कर चुका अक्षय को। अच्छा ना कैसे कपल के साथ हूँ। सुपर माइंड ब्लोइंग। क्या वॉक पकड़ी है, पर बहुत अच्छा निकाला अक्षय पाजी की वॉक। अक्षय पाजी क्या वॉक पकड़ी है। सुपर सुपर। तारा जिसकी मर्जी, मैंने पहले बोला गलत निकले सही निकले कोई डजंट मैटर, निकालो किसी की भी आवाज निकालो। मैं अर्चना मैम की करूं from Miss Braganza। of course। क्या बात है। Okay, कोशिश करती हूँ। There's this one scene जहाँ I think Rahul says प्यार दोस्ती है, love is friendship, and I think she says what an absolutely delightful thought, Rahul. प्यार दोस्ती है, love is friendship। क्या बात है, वाओ That was fab। क्या बात। That was fab। अपने आप को स्टैंडिंग ओवेशन दे रही है। रकुल अब आपकी बारी। मुझे सच्ची नहीं आती किसी की आवाज निकालनी। ऐसे मत बोलो, आई स्वेयर। मत करो ना ऐसे। तो मुझे बोलना ही नहीं आता। कम ऑन मुझे सच्ची नहीं आती। प्लीज। सिद्धार्थ आप बोलो। सिद्धार्थ मैं किसकी यार मेरे को मतलब अरे यार किसी को तो निकाल आवाज तू। ऐसी बेटा नहीं यार, देखा ये देखो ये देखो ये देखो, अभी सारे निकलेंगे आपको। अरे यार कुछ तो कर। पूरी इंडस्ट्री है वहाँ पे समाई हुई है। अभी you have to figure out. नहीं मैं हाँ क्या भाई एक कोई जो आप बेस्ट निकालते हो, हमें पता है। नहीं Why don't you mimic Karan Johar? हाँ करण सर की आवाज निकालो। करण सर की आवाज नहीं निकाल सकते हम, करण सर का सिर्फ स्टाइल। साउट कर सकते हैं बस। करण सर का डांस। करण सर का डांस। ओ चलो करण सर का डांस। चलो। करण सर का डांस तो रितेश सर को याद है। अरे यो कौन सा करण का? करण का करण we love you. या करण वी लव यू।